निम्नलिखित वाक्य किसने किससे कहा और क्यों बताइए तो तेन उत्तर सॉरी पेलो सवाल माँ मैं उसकी गंदी आदत छुड़ाकर रहूंगी तो वाक्य नन्ही ने अपनी माँ से कहा क्योंकि वह बिच्छू की डंक मारने की आदत छुड़ाना चाहती थी। ड मारना मेरा स्वभाव है तो उसने उससे डंक मार दिया त्यार तुम यह गंदी आदत छोड़ दो नहीं तो मुसीबत में कोई तुम्हारी मदद नहीं करेगा तो तेन उत्तर आवश्यक यह वक्य नन्ही ने बिच्छू से कहा क्योंकि वह बिच्छू की बुरी आदत के बारे में उसे चेतावनी देना चाहती थी फलाए करना मेरा स्वभाव है तो तेन उत्तर आवश्यक यह वाक्य नन्ही ने बिछू बिच्छू से कहा क्योंकि बिच्छू के विश्वासघात को भूल कर उसने उसकी मदद की थी मैं वचन देता हूं कि अब मैं किसी निर्दोष जीव को डंक नहीं मारूंगा तो तेन उत्तर आवश्यक यह वाक्य बिच्छू ने नन्ही से कहा जो ननी से विश्वासघात करने पर उसे बहुत पछतावा हुआ था प्रश्न नंबर यदि तुम नन्नी की जगह होते तो बिच्छू के साथ कैसा बर्ताव करते सोचकर बताइए तो डंक मारना बिच्छू की आदत है जिसने उसके साथ भलाई की उसे भी वह डंक मारता है ननी स्वभाव की अच्छी है वह समझदार और उदार है उसने बिच्छू की बुरी आदत छुड़ाने का संकल्प किया वह बिच्छू के व्यवहार को भूलकर उसके साथ भलाई करती है आखिर बिच्छू शर्मिंदा होकर अपनी बुरी आदत छोड़ देता है बिच्छू की जगह में होता तो मैं भी उसके साथ ननी की तरफ बर्ताव करता प्रश्नों के उत्तर लिखिए के लिए कौन थी तो मार्ग है। आवश्यक ननी एक बतक थी बीजो सवाल बिच्छू कहाँ फस गया तो उत्तर आल दल में गया था सवाल बिच्छू को क्यों पछतावा हुआ तो

छठो सवाल बिच्छू के स्वभाव के बारे में माँ ने ननी से क्या कहा तो उत्तर तो तेनोत्तराश तो बिच्छू के स्वभाव के बारे में माँ ने ननी से कहा कि बिच्छू अपनी आदत का गुलाम है उसे चाहे कितनी भी बार बचाए जाए वह बार बार डंक मारता रहेगा सातवों सवाल ननी ने अपने स्वभाव के बारे में, में क्या कहा तो नानी ने बिच्छू से कहा कि भलाई करना मेरा स्वभाव है मैं तुमसे बदला लेने के लिए अपनी आदत क्यों छोड़ दू मेरा काम बचाना है मैं मुसीबत में पड़े को हमेशा बचाती रहूंगी

शब्द टूटिए और उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए उदाहरण तो बिच्छू। बिच्छू तो है, स्थान। तो में देखने स्थान है। मुसीबत। तो मैंने मुसीबत में पड़े मित्र की सहायता की चौथों पानी तो पानी का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए पांचवे आदत तो सुबह जल्दी उठना अच्छी आदत है प्रश्न नंबर चार इकाई में प्रयुक्त महावरे में से किन्ही तीन मुहावरे का रेखांकित कीजिए और उनका अर्थ देखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए पहला है अनसुनी करना એટલે કે ધ્યાન ન દેના તેનું વાક્ય આવશે मां की बात अनसुनी करके तुमने अच्छा नहीं किया ત્યારબાદ બીજો વાક્ય છે આદત કા ગુલામ હોના એટલે કે આદત સે મજબૂર હોના તો તેનું વાક્ય બનશે વ જૂઠ બોલના છોડ નહી શકતા કારણ કે વ આદત કા ગુલામ હે ત્યારબાદ ત્રીજો છે મન ડોલના તો તેનો ઉત્તર આવશે વિચાર બદલના હવે તેનું વાક્ય જોઈએ તો ડોક્ટરને મનાકિયા થા फिर भी मिठाई देखकर मेरा मन ढोल गया निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द जगह तो, तो वाक्य जो, है, स्थान, तो तो जो है अच्छे बुरे लोग हर जगह पाए जाते हैं त्यार बीजू स्वभाव तो यह सामना प्रकृति हम वाक्य जो वह अच्छी प्रकृति का आदमी है પછી ત્રીજું છે મુસીબત તો તેનું સમાનાર્થી થશે સંકટ હવે તેનું વાક્ય જોઈએ સંકટ મેં ધીરજ કામ લેના ચાહીએ ચોથું છે પ્રસન્ન તો તેનું સમાનાર્થી થશે ખુશ તેનું વાક્ય જોઈએ આજ મેં બહુ ખુશ ખુશું પછી છે થિરકના એટલે કે નાચના તેનું વાક્ય બનશે વર્ષા કે બાદલ દેખર મોર નાચને લગે પ્રશ્ન નંબર છ નિમ્નલેખિત શબ્દ કો શબ્દ કોષ કે ક્રમને લીખીએ પેલું છે બીચુ નદી શેતાની ડંક ઓર મુસીબત તો એને શબ્દ કોષના ક્રમમાં ગોઠવીએ તો આવશે તો એક નદી થીનારે એક પેડ થેડ પર એક કબૂતર રહેતા પેડ કે નીચે એક ચીટી એક દિન કબૂતર ને ચીટી કો નદી કે પાણી ડૂબતે ફોરન તોડ तोड़कर चीटी के पास फेंका चीटी पानी से पत्ते पर आ गई पत्ता एक बहाने बहते बहते किनारे आ गया कबूतर ने नदी से पता बाहर निकाल लिया और चीटी की जान बच गई उसने कबूतर को धन्यवाद किया एक दिन कबूतर पेड़ की डाल पर बैठा हुआ था एक शिकारी ने उसे देखा और उसकी तरफ बंदूक का निशाना चाहता चिट्ठी ने यह देखा उसने फौरन जाकर शिकारी के पाँव में काटा शिकारी दर्द से चिल्लाया उसकी आवाज सुनकर कबूतर उड़ गया चिट्ठी ने कबूतर की जान बचाई तो ने उसका आभार माना प्रश्न नंबर आठ चित्र को देख कर बताइए तो आठ खड़ी है दुर्घटना में घायल लोगों को एम्बुलेंस द्वारा अस्पताल पहुंचाया गया होगा कार में लगी आग को बुझाने के लिए फायर ब्रिगेड को बुलाया होगा पुलिस भी तुरंत आ गई होगी उसने दुर्घटना संबंधी आगे की

प्रश्न नंबर निम्नलिखित को पढ़कर उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो इस सरस एक आसुरों के बारे में इंद्र ने, तो ने कहा कि हम भूतासुर के पैपी थे असुर बलवान तो है ही संख्या चतुराई में भी हमसे अधिक है उसके पास हमसे चार गुण शस्त्र है દેવતા બ્રહ્માજી કે પાસ ક્યો ગયે તો તેનો ઉત્તર આવશે દેવતા રૂતાસુર વિનાશ કા ઇસલી બ્રહ્માજી કે ગયે પ્રશ્ન ભગવાન વર્ણ વજન વાનર વેશ વિદ્યા અને વિકાસ રસ રણ રાગ રીતે અને રોટી ન પરથી બનશે નગર નાગ નયન નીર નિયમ ગ ઉપરથી બનશે ગણેશ ગરુડ ગીત ગમલા અને ગાય